ये साउंड चेक करो गाइस, मतलब पता नहीं भाई ये किस चीज़ का साउंड है। मतलब इधर से आ रहा है, इंजन से आ रहा है या इसके ऊपर से पता नहीं चल रहा है, इधर से आ रहा है। बाइक चली है भाई 49,657। भाई इंजन का इशू ना निकले तो ही ठीक है भाई, मतलब लंबा खर्चा हो जाएगा। और भाई हमारी दिवाली देखो, मतलब ये किस चीज़ का आवाज़ निकल रहा है मुझे बिल्कुल मालूम नहीं पड़ रहा है। बस वही दिखाने, मतलब कल सर्विस सेंटर पे बात कर लिया था मैंने, बस इसको वहीं दिखाने लेके जा रहा हूँ। मतलब उन्होंने बोला कि इंजन का इशू हो सकता है, मतलब कंफर्म नहीं है पर हो सकता है। इंजन के जस्ट ऊपर ही किसी चीज़ में मतलब ये आवाज़ें निकल रही थी, पता नहीं एग्जैक्ट मतलब कहाँ से निकल रहा है, पर वही इंजन के आसपास ही निकल रहा था। मतलब ये इशू कल दिखा मैंने, जब मूवी देख के लौट रहा था मैं, तब भाई मतलब अजीब सा आवाज़ आ रहा था, कभी नहीं आया इस तरह का आवाज़। कल मैंने इसका इंजन ऑयल चेक कर लिया, ये भी देखो ऑयल प्रेशर लो बता रहा है, पर अभी भी ऑयल प्रेशर है, मतलब और 2800 किलोमीटर के बाद ही सर्विस है। ये वाला एरर आ रहा है, इसको अपडेट हो चुका है, इसको अपडेट मैंने कर लिया था। ये वाला साइन और ये ऑयल प्रेशर लो का ऑप्शन अभी भी आ रहा है, क्या करे यार। बाइक आई थिंक 6.5 साल हो गया, मतलब ये कमिंग 2025 मार्च को, और ये 7 साल हो जाएगा भाई इस बाइक के साथ। मतलब धोखा तो कभी नहीं दिया, हाँ, पर कुछ कुछ एरर कभी कभी निकलता रहता है इसमें। और अभी चला है 49,660 किलोमीटर, और सिर्फ 400 किलोमीटर के बाद ही ये टच कर जाएगा भाई 50,000 किलोमीटर। उसके बाद मतलब मैं गाड़ी का मतलब हर वो डिटेल्स डालूंगा, मतलब जीरो से लेके 50,000 किलोमीटर तक मैंने जो जो इशू फेस किया है ना भाई, मतलब एक के बाद एक आएगा वो वीडियो, मतलब एक ही वीडियो में आएगा। मतलब एक गाड़ी जब 50,000 चल जाती है, उसके अंदर क्या क्या खर्चा होता है 50,000 के अंदर, सब डिटेल्स में डालूंगा। स्टे ट्यून रहना भाई, और सपोर्ट करते रहना यार, सच्ची में यार। भगवान का नाम लेके निकले हैं कि गाड़ी बीच रास्ते में कुछ ना हो भाई, और नहीं भी होगा, कुछ नहीं होगा भाई, मतलब जैसा सोचोगे ना वैसी होगी। बिल्कुल भी नेगेटिव नहीं सोचना है। यही 60-65 की स्पीड से यहाँ से मेरे घर से करीब 40-45 किलोमीटर का रहता है सर्विस सेंटर, बस पहुँच जाए वहाँ अच्छे से। गाड़ी का रेंज दिखा रहा है 140 किलोमीटर्स। गाड़ी में सब कुछ मतलब मिंट कंडीशन है भाई, मतलब आज तक एक्सीडेंट नहीं हुआ है, और ना ही आगे एक्सीडेंट हो, मैं भगवान से यही दुआ करता हूँ। मतलब रोड पे लगी ही नहीं भाई आज तक। वहाँ देखते हैं, मैं आगे डिटेल्स देता रहूँगा इसमें कौन से पार्ट लगा। अभी तो साउंड सुन लिया आपने, मैं आगे जाके डिटेल्स दूंगा कि इसमें कौन सा पार्ट डाला और ये साउंड किस चीज़ का आ रहा था। ये देखो आवाज़, मतलब जैसे जनरेटर चलता है ना पहले पहले स्टार्टिंग में जो आवाज़ देता है, बस उसी तरह का आवाज़ आ रहा है भाई। कल तो डर गया यार मैंने, ये कौन सा साउंड है भाई, मतलब सिर्फ 50,000 किलोमीटर हुए भी नहीं है और 500 किलोमीटर बाकी है, तो इंजन में से ऐसा साउंड तो बिल्कुल नहीं आना चाहिए। और इस गाड़ी को मैं सिर्फ अकेला ही चलाता हूँ, और किसी को नहीं। हाँ, मैं छोटा भाई चला लेता है कभी कभी, ज़्यादातर मैं ही चलाता हूँ। तो गाड़ी में ऐसा कुछ इशू तो नहीं आना चाहिए। देखते हैं आगे क्या होता है। फाइनली आके पहुँच गया भाई, मतलब 20 किलोमीटर हुए थे। गाड़ी में ऐसी आवाज़ आई भाई साहब, खट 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 खट, मतलब अंदर का कोई पार्ट ना टूट रहा हो ऐसे आवाज़ आई भाई। तो कुछ टूटा ना हो। हय गाड़ी गुटे आवाज़टे होचे कि नहीं, बाटे आसला बेले भांगला तो आवाज़टे आसला खट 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 हे करी। आगे टेक्नीशियन, देखते हैं क्या बोलते हैं। मेरी तो सांसें अटक गई थी भाई, मतलब 20 किलोमीटर, मतलब आजू बाजू कुछ नहीं भाई, दिक्कत हो जाता। बस भगवान का नाम लिया और आगे भाई। इधर से कुछ आ रहा था, मतलब टूटने का आवाज़ आ रहा था, पता नहीं।
है बड़ी गुड मॉर्निंग यार। आज का मतलब गुड मॉर्निंग नहीं यार, सच में बैड मॉर्निंग भाई। मतलब जितना कैलकुलेट किया था उससे 10,000 ज़्यादा खर्चा हुआ। मतलब बहुत दर्द हो रहा है भाई। देखो अब सिर्फ 300 किलोमीटर बाकी है 50,000 होने को, पर मतलब इतना फटका लगाना यार, हद से ज़्यादा भाई। कुछ ज़्यादा ही खर्चा हो गया यार गाड़ी पे, मतलब सिर्फ एक मिस्टेक के लिए। क्या करें, मतलब जो होना था वही होगा ही आगे चल के। दिमाग काम नहीं कर रहा है भाई, मतलब हद से ज़्यादा खर्चा हो गया। आगे बताऊंगा क्या क्या खर्चा हुआ। नेक्स्ट सर्विस 994। ये 994 क्यों आ रहा है मैं ये भी आपको बता दूं। मतलब गाड़ी तो मेरी 49,702 किलोमीटर चल चुकी है, लेकिन इसमें 5,000 4,000 या ऐसा कुछ आने वाला है। मतलब इंजन ऑयल नया डाला है, लेकिन आ रहा है 994, क्योंकि अंदर का काम हुआ है भाई। इतना तगड़ा खर्चा हुआ पूछो मत, सच में। मतलब सबसे बुरा दिन, बहुत खर्चा हुआ भाई, बहुत ज़्यादा। मतलब प्राइस, मतलब इसका खर्चा एकदम दिल पे लगा यार। पेट्रोल भी नहीं है इस पे। साउंड थोड़ा अलग आ रहा है, पता नहीं क्यों। पूछ लेता हूँ भाई। साउंड टिके अलगा नहीं आसबार, साउंड टिके अलगा आसुचे, साउंड टिके अलगा आसुचे बोले प्रोब्लेम नहीं से तो। हाँ थोड़ा सा, मतलब बाइक में कुछ भी होता है ना तुरंत मालूम पड़ जाता है कि हाँ भाई साउंड कुछ अलग आ रहा है, कुछ ना कुछ तो अलग आ ही रहा है। मतलब गाड़ी मैंने दी थी नवंबर 4 को, और आज है भाई दिसंबर 8 तारीख। मतलब लगभग 34-35 दिन तक गाड़ी रहा भाई। मतलब आप लोग मतलब बिलीव नहीं करोगे कितना खर्चा हो गया। बहुत ज़्यादा, हद से ज़्यादा भाई। बता दूँ, इतना सस्पेंस नहीं रखूँगा, मैं बता दूँ। अभी बताता हूँ कितना खर्चा हुआ भाई। सब कुछ लगा गाड़ी में, सब कुछ। मैंने फ़ोटो क्लिक किया था, अरे यार फ़ोटो उसमें रह गया यार, दूसरे मोबाइल पे। ठीक है, प्राइस तो मालूम ही है मुझे भाई। इसका खर्चा आया 41,400 रुपीज़ भाई। मतलब पहले ही 15,000 दे रखा था मैंने, अभी पेमेंट किया कुछ 26,400। मतलब भाई 41,000 का मतलब खर्चा, सिर्फ एक गलती की वजह से भाई। वो मेरी गलती खुद की ही थी, मेरी खुद की गलती की वजह से। मतलब जितना आगे दे रखा है इन्होंने। बहुत बुरा लग रहा है यार। मतलब अभी 50,000 होने वाला है, इधर 50,000 का खुशी मनाऊं, या भाई इधर 41,000 का खर्चा हुआ है उसका गम मनाऊं भाई। बहुत दर्द भाई। गाड़ी तो ठीक है, बस पेट्रोल डाल के चलना है।